हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। फिर से वेलकम है अपना चैनल ऐसे इलेक्ट्रिक पे। तो दोस्तों आज का वीडियो हमारा है कि कूलर ऑन करने पे कूलर से आवाज़ आ रहा है, तो इसे ठीक कैसे करेंगे आप लोग को दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में। तो फुल जानकारी मिल जाएगी, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो घंटी का बटन आएगा उसे दबाकर अपना नोटिफिकेशन ऑन कर लें। जब भी मैं कोई वीडियोस अपलोड करूंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और सबसे पहले आप देख सके। इस वीडियो में कूलर के कुछ बेसिक पार्ट के बारे में भी आप लोग को जानकारी मिल जाएगी, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में इसकी मत कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम फटाफट स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SA इलेक्ट्रिकल्स को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को और नोटिफिकेशन सेट करने के लिए। तो सबसे पहले कूलर को ऑन करते हैं। ऑन करने पे आवाज़ आ रहा है। उसके बाद ग्रिल का जो स्विच है उसे भी ऑन करते हैं। तो जब ये ग्रिल घूम रहा है तब भी हमारा कूलर से आवाज़ आ रहा है। उसके बाद कूलर को बंद करते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि कूलर ऑन करने पर भी आवाज़ आ रहा है और ग्रिल को ऑन करने पर भी हमारा कूलर से आवाज़ आ रहा है और बंद करने पर भी कूलर से आवाज़ आ रहा है। तो कैसे ठीक करेंगे, तो चलिए सबसे पहले कूलर का जो साइड का कवर है उसे हम खोल लेंगे। दोनों साइड का कवर खोलने के बाद जो हमारा उसमें पाइप लगा है, पाइप को बाहर अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारा फैन लगा हुआ है वो आगे की तरफ झुका हुआ है, जिससे फैन का ब्लेड ग्रिल से टकरा रहा है और कूलर आवाज़ दे रहा है। तो इसे कैसे ठीक करेंगे, कूलर का फैन जिसमें कसा हुआ है उसका नट ढीला हो गया है, तो फैन हमारा थोड़ा सा जोर लगाने पे आगे की तरफ हो जा रहा है, जिससे ब्लेड ग्रिल से टकरा रहा है और पीछे की तरफ भी हो जा रहा है। तो सबसे पहले क्या करना है कि जो हमारा नट लगा हुआ है उसे थोड़ा सा और ढीला करेंगे। नट को ढीला करने के बाद फैन को बीच में यानी सेंटर में कर लेंगे। उसके बाद नट को अच्छी तरीके से टाइट कर देंगे, ढीला नहीं रखेंगे। अगर नट ढीला हो जाएगा तो फैन आगे की तरफ जाएगा और फैन का जो ब्लेड है हमारा ग्रिल से टकराएगा, फिर हमारा कूलर से आवाज़ आएगा। तो प्रॉपर कसना है, ढीला नहीं रखना, एकदम फुल टाइट करना है। तो फ्रेंड्स ये हमारा वाटर पंप है और वाटर पंप से हमारा एक पाइप आया और एक पाइप से हमारा 3 पाइप गया। एक बैक साइड में है और एक राइट साइड में और एक लेफ्ट साइड में है। और वाटर पंप से जो हमारा वायर निकला है, ये वायर हमारा जो स्विच है उस स्विच में जाके कनेक्ट हो गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारा बीच वाला स्विच है, बीच वाला ये हमारा फैन का है और उसके बाद जो बीच वाला है, बीच वाला हमारा वाटर पंप का है और सबसे लास्ट वाला वो हमारा ग्रिल का स्विच है। और ये जो प्लग वाला वायर है, ये वायर हमारा मेन वायर है जो हमारा सॉकेट में लगा के इसे चलाएंगे। तो वायर हमारा फैन मोटर में गया है और फैन मोटर से हमारी दूसरी साइड में यहाँ पे निकला है तो कंडेंसर में चला गया है। और ये कंडेंसर हमारा 4 MFD का है। कूलर में ज़्यादातर 4 MFD का कंडेंसर यूज यानी कैपेसिटर यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स स्विच को ऑन करते हैं और देखते हैं कि आवाज़ हमारा कूलर कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो कूलर अब आवाज़ नहीं कर रहा है, कूलर हमारा ठीक हो गया। उसके बाद हम मोटर को भी ऑन करते हैं और मोटर ऑन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि पानी हमारा निकल रहा है पाइप के रास्ते से।
तो दोस्तों हमने रिपेयरिंग कर लिया है, पानी भी हमारा सही तरीके से आ रहा है और फैन से आवाज़ भी नहीं आ रहा है। तो क्या करना है कि चलिए इसे फिटिंग कर देते हैं अच्छी तरीके से पाइप लगा के और कवर को कस देंगे दोनों साइड से। दोनों साइड का जो कवर है कसने के बाद हम प्लग लेंगे और प्लग को सॉकेट में लगाएंगे और फिर दोबारा चेक करके देख लेंगे। ये स्विच हमारा फैन मोटर का है, बीच का वाटर पंप का और लास्ट में जो है जो ग्रिल का है। तो हमने फैन मोटर का स्विच ऑन किया है, हमारा फैन चल रहा है। तो वाटर पंप का भी स्विच ऑन करके देख लेंगे कि वाटर पंप हमारा सही तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पे पानी हमारा गिर रहा है अच्छी तरीके से, आप देख सकते हैं। उसके बाद ग्रिल को भी देख लेंगे कि हमारा ग्रिल सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है। तो आप ध्यान से देखेंगे कि ग्रिल हमारा मुड़ रहा है, कभी एक तरफ तो कभी दूसरी तरफ, और हमारा कूलर से आवाज़ नहीं आ रहा है। हमने तो अच्छी तरीके से रिपेयरिंग कर लिया है। एक स्विच और दिया है छोटा सा ऊपर, जो बाहर का ग्रिल है उसे ऊपर नीचे करने के लिए, यानी हवा को कभी नीचे कभी ऊपर करने के लिए, और नीचे भी दिया है नीचे करने के लिए और बीच में करने के लिए। और यहाँ पे हमारा पानी डालने का सुविधा है, यानी टोटी से आप पानी डाल सकते हैं। सबसे नीचे वाटर लेवल दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को कुछ जानकारी मिली होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपका किसी तरह का सवाल या सुझाव देना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो हमें कमेंट्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। जब भी मैं कोई वीडियोज बनाऊंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और सबसे पहले आप देख सकें। तो चलिए दोस्तों।